फांसी की दवा या मौत का सिरप, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में हुए मौत के तांडव का राज खुल चुका है। याद है वो कॉप नाम का सिरप जिसे पीकर लगभग 20 बच्चों ने अपना दम तोड़ दिया। जांच में पता चला कि उसमें दवा नहीं बल्कि जहरीला केमिकल मिला। इस जहरीले खेल का मास्टरमाइंड आरवी हेल्थ केयर कंपनी का मालिक कंचन पटेल, जो लोगों की जान से खेलकर करोड़ों कमाने के फिराक में था, मौतों के बाद फरार हो गया। लेकिन एमपी पुलिस की एसआईटी ने भी हार नहीं मानी। हजारों किलोमीटर पीछा कर इसे चेन्नई से धर दबोचा। पुलिस ने 1,30,000 से ज्यादा जहरीली बोतलें भी जब्त की हैं। दवा के नाम पर जहर बेचने वाले इस मौत के सौदागर को क्या सजा मिलनी चाहिए? कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं।